अगर कोई लड़का अपने बाल लंबे करके किसी एग्जाम की तैयारी करता, अब बाई चांस उसका सिलेक्शन ना होता, तो लोग कहते हैं कि सिलेक्शन होगा कहाँ से, उसे तो फैशन का शौक था। और वही लड़का का अगर सिलेक्शन हो जाता तो वही लोग कहते हैं कि बेचारा पढ़ने में इतना व्यस्त था कि उसे बाल कटाने तक का समय नहीं मिला। इसका मतलब समझे, लोग तुम्हारी कहानी अपने हिसाब से लिखते हैं। चाहे तुम जितना भी मेहनत कर लो, लोग अपने सोच के अनुसार तुम्हें जज करेंगे। इसलिए तुम करो वही जो तुम्हें अच्छा लगता हो।